घने जंगल के बीच एक शांत नदी बहती थी। उनमें भी एक चंचल बंदर रहता था जिसका नाम था मोंटा। दोस्ती करोगे? क्यों नहीं, तुम तो बहुत अच्छे हो। मोंटू, नदी के बीच एक रहस्यमयी द्वीप है जहाँ जादुई फल उगते हैं। जादुई फल? सच में? हाँ। मेरी आंखों देखा हाल है। चलो चलते हैं वहाँ। हाँ चलो। मोंटू, नदी के बीच एक रहस्यमयी द्वीप है जहाँ जादुई फल उगते हैं। सच में? जादुई फल? हाँ बिल्कुल, चल ढूंढते हैं। हाँ चलो, मुझे भी देखना है। लेकिन गब्बू के मन में एक राज छुपा था। उसकी पत्नी ने कहा था कि बंदर का दिल बहुत स्वादिष्ट होता है। अपनी दोस्ती तोड़ दूं? चलो, मैं तैयार हूँ। Hey there, big guy. Feeling relaxed? Very. Your touch is soothing. Whoa, look, the trees are glowing. The island is awakening. Wow, golden fruits. चलो गब्बू, चलो। मुझे तुम्हें धोखा देना होगा पर। मेरी पत्नी तुम्हारा दिल चाहती है। ओह, लेकिन मेरा दिल तो पेड़ पर है क्या? गब्बू, जल्दी किनारे ले चल। ठीक है मोंटू, पकड़ के रहना। वाह, धन्यवाद गब्बू। अरे संभल के। दोस्ती में धोखा नहीं होता। मुझे माफ कर दो। गब्बू, मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन अब मैं सतर्क रहूंगा। मोंटू, मुझे माफ कर दो। मैं वादा करता हूँ कभी धोखा नहीं दूंगा। ठीक है गब्बू, चलो इस बार सच्ची दोस्ती निभाते हैं। हाँ मोंटू, सच्ची दोस्ती। चलो फिर। घने जंगल के बीच एक शांत नदी बहती थी। उसी नदी के किनारे एक चंचल बंदर रहता था जिसका नाम मोटू था। वो पूरे दिन पेड़ों पर कूदता फांदता और मीठे मीठे फल खाकर खुश रहता था। उसी नदी में गब्बू नाम का एक मगरमच्छ भी रहता था। एक दिन मोटू ने पेड़ से फल तोड़कर गब्बू की ओर फेंका। गब्बू ने वो फल खाया और उसे बहुत पसंद आया। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई। हर दिन मोटू गब्बू को फल खिलाता और दोनों बातें करते। एक दिन गब्बू ने मोटू से कहा कि नदी के बीच एक रहस्यमयी द्वीप है जहां बहुत ही स्वादिष्ट और जादुई फल उगते हैं। ये सुनकर मोटू बहुत खुश हुआ और वहां जाने के लिए तैयार हो गया। लेकिन गब्बू के मन में एक राज छिपा था। उसकी पत्नी ने उससे कहा था कि बंदर का दिल बहुत स्वादिष्ट होता है, इसलिए वो मोटू को धोखे से वहां ले जाना चाहता था। मोटू गब्बू की पीठ पर बैठ गया और दोनों नदी पार करने लगे। जब वे नदी के बीच पहुंचे तो गब्बू ने सच्चाई बता दी कि वो उसे अपनी पत्नी के लिए ले जा रहा है क्योंकि उसे उसका दिल चाहिए। ये सुनकर मोटू थोड़ा डर गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने तुरंत एक चालाकी भरी बात कही, अरे गब्बू, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मैं तो अपना दिल पेड़ पर ही छोड़ आया हूं। अगर तुम मुझे वापस किनारे ले चलो तो मैं अपना दिल ले आऊंगा। गब्बू को उसकी बात पर भरोसा हो गया और वह तुरंत उसे वापस किनारे ले आया। जैसे ही किनारा आया, मोटू फुर्ती से पेड़ पर चढ़ गया और सुरक्षित हो गया। पेड़ पर बैठकर मोटू ने कहा, गब्बू, क्या कोई अपना दिल शरीर के बाहर रखता है? तुमने दोस्ती में धोखा दिया, ये सही नहीं है। गब्बू को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो शर्मिंदा हो गया। उसने माफी मांगी और वादा किया कि वो आगे से कभी किसी दोस्त के साथ धोखा नहीं करेगा। मोंटू ने उसे माफ तो कर दिया, लेकिन अब वो ज्यादा सतर्क रहने लगा। गब्बू, मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन अब मैं सतर्क रहूंगा। मोंटू, मुझे माफ कर दो। मैं वादा करता हूँ कभी धोखा नहीं दूंगा। ठीक है गब्बू, चलो इस बार सच्ची दोस्ती निभाते हैं। हाँ मोंटू, सच्ची दोस्ती। चलो फिर। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो ना, हाँ बहुत अच्छी लगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। हाँ जरूर शेयर करो। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब भी कर लो। बिल्कुल। और ऐसे ही प्यारी प्यारी कहानियों के लिए हाँ, ये तो सच है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बिल्कुल सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू सो मच पैरवे। हाँ, धन्यवाद।